आज की वीडियो में बात करने वाले हैं। अगर दोस्तों आपका मोबाइल है जिसमें आवाज़ बहुत कम आने लगी है दोस्तों, तो आज की वीडियो आप ही के लिए है। तो आवाज़ को कैसे बढ़ाएं। अगर दोस्तों हमारे पास दोस्तों देख सकते हैं जो कि हमारे पास एक मोबाइल है जिसकी आवाज़ बहुत तेज़ थी और जो कि धीरे धीरे बहुत लो हो चुकी है दोस्तों। आप देख सकते हैं इसमें ना दोस्तों, ये हमारा स्पीकर है जो कि नीचे दिख रहा है, इसकी आवाज़ बहुत कम हो चुकी है दोस्तों। पहले बहुत तेज़ थी दोस्तों, अब ना बहुत कम हो चुकी है दोस्तों। अगर आपको भी ये वाली प्रॉब्लम आ रही है तो भाई कमेंट में ज़रूर बताएं दोस्तों। यहाँ पर ऐसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेके आते रहते हैं, तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो अभी दोस्तों देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पर ये वाला मोबाइल है जो सैमसंग का मोबाइल है भाई। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पर ये वाला मोबाइल है जिसमें ना बहुत कम आवाज़ आने लगी है। चलिए दिखा देते हैं कोई भी वीडियो। तो अभी ना हम यूट्यूब पे आ चुके हैं। आप यूट्यूब से भाई एक आवाज़ सुनिए यहाँ पर। दोस्तों आपने सुन ली है कि भाई कितनी आवाज़ बहुत स्लो आ रही है दोस्तों। अभी ना कोई हल्ला वगैरह भी नहीं हो रहा है, तब भी इतनी स्लो आ रही है। पब्लिक में तो सुनाई नहीं देता होगा। तो चलिए इसे ठीक करते हैं। तो कैसे ठीक करना है दोस्तों, आपको यहाँ पर कॉटन ले लेना है। जैसे अपना कॉटन ले लोगे या कपड़ा भी ले सकते हैं, जैसे कि हमारा यहाँ पर है ये कोई भी कपड़ा ले सकते हैं। आपको सीख लेना है दोस्तों। अगर दोस्तों आपके पास फूड वाली जो कि सीख है तो बहुत बढ़िया, क्योंकि उसमें नुकीली होती है। हमारे पास फूड वाली सीख नहीं है भाई, हमारे पास ये अगरबत्ती वाली है, तो हमने ना इसे यूज कर ला। अगर आपके पास नहीं है तो अगरबत्ती वाली ले सकते हैं। आपको दोस्तों थोड़ा सा यहाँ पर कॉटन लेना है और इसमें लगा लेना है। चलिए हम लगा लेते हैं। आपको कुछ इस तरह लगाना है दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह लगाना। तो दोस्तों देख सकते हैं हमने ना यहाँ पर ये लगा लिया है भाई, ये लग गया है। अच्छा लगा ना, आपको भी अपने इस तरह से लगाना है। तो चलिए अब काम करते हैं। और इस फिंगर पे मत जाएं, क्योंकि मैं अभी ना हम ना पेंट वगैरह कर रहे थे। तो अभी चलिए काम पे ध्यान देते हैं। दोस्तों हमारे पास ट्राइपॉड नहीं है या स्टैंड नहीं है जिससे हम मोबाइल को लगा सकें दोस्तों। आपको इसे साफ़ करना है दोस्तों अच्छे से। सॉरी दोस्तों, गिर गया है हमारा मोबाइल। तो इसे अच्छे से साफ़ करना है, हम कर लेते दोस्तों। अगर आपको यहाँ पर कैमरा में नहीं दिख पाएगा, सॉरी दोस्तों, हमारे पास ट्राइपॉड नहीं है या कोई नहीं है पकड़ने के लिए कैमरा। तो चलिए हम ना इसे अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। आपको इसे अच्छे से साफ़ कर लेना है और दोस्तों आपको इसमें पेट्रोल लगा लेना है। तो फाइनली हमने ना यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर साफ़ सफाई कर ली है इसकी। तो भाई इसकी अच्छी साफ़ सफाई कर ली है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सेटिंग में आ जाना है मोबाइल तो आपको सिंपल मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है। मोबाइल की सेटिंग में आने के बाद दोस्तों साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा दोस्तों, साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आ जाना है। जैसे दोस्तों उस पर आ जाओगे दोस्तों आपको यहाँ पर देख सकते हैं जो कि आपको यहाँ पर फुल स्पीड अपनी जो कि दोस्तों आपको यहाँ पर वॉल्यूम जो कि फुल कर लेना है। वॉल्यूम फुल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखिए साउंड वाइब्रेट म्यूट का ऑप्शन मिलेगा। तो भाई आपको यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर वॉल्यूम के ऑप्शन पे जाना है। वॉल्यूम के ऑप्शन पे जैसे आप ना जाओगे आपको यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर ये फुल कर लेना है दोस्तों, पूरी फुल कर लेना है। अगर दोस्तों ये कम वगैरह है तो पूरी फुल कर लेना है। और दोस्तों फिर आपके मोबाइल पे डिपेंड करेगा कि आपकी मतलब यहाँ पर कितनी स्पीड है, जो कि कितनी वॉल्यूम है भाई, यहाँ से कर सकते हैं। हमने आपको बता दिया जम जाता है दोस्तों। तो आपके यहाँ पर साउंड अच्छे से नहीं आता है, पानी वगैरह भर जाता है। अगर दोस्तों पानी वगैरह भर जाता है दोस्तों आपको यहाँ पर फिर दोस्तों आपको प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद दोस्तों आपको स्पीकर क्लियर रिमूव बाटा है दोस्तों। अगर आप इसे आपको क्लिक करना है, इसे डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप ना इसे डाउनलोड कर लोगे दोस्तों तो भाई ये ना क्लियर वगैरह हो जाएगा दोस्तों आपका साउंड वगैरह। तो भाई इसे आपको इसे डाउनलोड करना है और भाई इसे यूज करना है, क्योंकि दोस्तों पानी वगैरह भर जाता है। अभी मौसम अच्छा नहीं चल रहा है, बारिश का मौसम चल रहा है, तो भाई इसमें ना नमी वगैरह आ जाती है। तो भाई इसे आप यूज कर सकते हैं। तो इसमें क्या जाता है दोस्तों, आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है और भाई यूज करके डिलीट भी कर सकते हैं। तो चलिए हम ना इसे इंस्टॉल कर लेते हैं और यूज करते हैं। तो चलिए हमारा डाउनलोड हो चुका है, इसे ओपन करते हैं। ओपन जैसे करोगे दोस्तों आपको क्लीन स्पीकर के ऑप्शन पे क्लिक करना है दोस्तों। देख सकते हैं यहाँ पर आपको साउंड वाला जो कि आपको आएगा, तो आपको यहाँ पर पूरा कर लेना है। इसके बाद दोस्तों एस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे एस के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, स्पीक के ऑप्शन पे क्लिक करना, ऐड वगैरह आएगा भाई, अपने इसे डिलीट कर सकते हैं। तो चलिए आप साउंड की आवाज़ सुनते हैं।
जब भी दोस्तों इसकी आवाज़ आएगी जो कि हमने ये बताया है, तो भाई आपको क्लीन करना है। भाई मैंने ना यहाँ पर क्लीन किया है, तो देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारा क्लीन किया है। जब तक आवाज़ आ रही थी दोस्तों कूड़ा वगैरह दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो कि आया है। तो भाई अगर दोबारा करना है तो कर सकते हैं। तो आज की वीडियो कैसी लगी, तो चलिए पहले तो हम सुना देते हैं आपको कि क्लियर वगैरह हुई है नहीं, आपको क्लियर वगैरह हुई है नहीं। दोस्तों आप हमें कमेंट में बताएं कि हमारी आवाज़ क्लियर हुई या नहीं हुई। तो भाई दोस्तों मुझे लगता है मैंने ना थोड़ा यहाँ पर कर लिया है भाई, आवाज़ थोड़ी अच्छी आने लगी है, तेज़ आने लगी है। तो आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।